ये पैनकेक बनाते बनाते आज मैं सोच रही थी कि ये कार्टून कैरेक्टर तो बच्चों के साथ साथ पेरेंट्स के भी फेवरेट है ना? क्या आप भी अपने बच्चों के साथ इसे देखते हैं? आप कमेंट करके बताएं कि क्या नाम है इस कार्टून कैरेक्टर का। मुझे पता है ये बहुत पॉपुलर है, इसलिए सभी को पता होगी। बनने के बाद पिंक और ब्राउन का कॉम्बिनेशन मुझे थोड़ी डल लगी, तो मैंने ऊपर से येलो कलर से उसकी आउटलाइन कर दी। अब है ना सुंदर?